चलो बच्चों, इस क्लास में अपन सीखेंगे ABCD। वाव, बहुत मजा आने वाला है। चलो स्टार्ट करते हैं। APPLE, एप्पल। एप्पल मीन्स सेब। वाव, मुझे सेब बहुत अच्छा लगता है मम्मा। वेरी गुड। चलो आगे क्या है? BALL, बॉल। बॉल मीन्स बॉल होती है। वाव, वेरी गुड। चलो आगे क्या है? CAT, केट। केट मिस बिल्ली। वाव, ये कितनी प्यारी बिल्ली है मम्मा। वाव, इसकी कितनी अच्छी आंखें है। वेरी गुड। चलो चलो आगे क्या है? वेरी गुड। DOG, डॉग। डॉग मिस कुत्ता। वाव, ये कुत्ता है। वेरी गुड। ELEPH, एंटी। एलिफेंट। एलिफेंट मिस हाथी होता है। वाव, कितना प्यारा हाथी है। वेरी गुड। FISH, फिश। फिश मिस मछली। मछली जीवन रानी है। हाथ लगाओ रुक जाएगी, बाहर निकालो मर जाएगी। वाव, कितनी अच्छी कहानी थी मछली की। वेरी गुड। चलो चलो आगे क्या है? और GRAPES, ग्रेप्स। ग्रेप्स मिस अंगूर होता है। वेरी गुड, इसे अंगूर बोलते हैं। वेरी गुड। चलो चलो आगे क्या है? HEN, हैन। हैन मिस मुर्गी। वाव, वेरी गुड। ICECREM, आइसक्रीम। आइसक्रीम मिस आइसक्रीम। वाव, मुझे आइसक्रीम बहुत अच्छी लगती है मम्मा। मुझे एक आइसक्रीम दिला दो ना मम्मा। ओ नो। चलो चलो आगे क्या है? JUG, जग। जग मिस जग होता है। वाव, इस जग में क्या है? इस जग में तो जूस है। वेरी गुड। चलो चलो KITE, काइट। काइट मिस पतंग होती है। वाव, मुझे बहुत पसंद है पतंग उड़ाना। वेरी गुड। चलो LION, लोयन। लोयन मिस शेर। वाव, शेर दहाड़ रहा है मम्मा, ये मुझे खा नहीं जाए। ओ चलो चलो जल्दी चलो यहाँ से। वेरी गुड। चलो वाव, आगे क्या है? MANGO, मैंगो। मैंगो मिस आम होता है। मुझे आम बहुत पसंद है मम्मा। वेरी गुड। चलो आगे क्या है? NEST, नेस्ट। नेस्ट मिस घोंसला होता है। वाव, इसमें तो अंडे भी रखे हुए हैं मम्मा। वेरी गुड। वाव, बहुत मजा आ रहा है मुझे पढ़ने में। मुझे पढ़ाई बहुत अच्छी लगती है मम्मा, मैं रोज पढ़ाई करूंगा। वाव, ORANGE, ऑरेंज। ऑरेंज में संतरा होती है। वाव, कितनी प्यारी संतरा है मम्मा ये। वेरी गुड। PARROT, पैरट। पैरट मिस तोता। वाव, इसे तो मिट्टू भी बोलते हैं। चलो चलो आगे क्या है? QUEEN, क्वीन। क्वीन मिस रानी। वाव, वेरी गुड। चलो चलो आगे क्या है? RABBIT, रेबिट। रेबिट मिस खरगोश। वाव, ये कितना प्यारा खरगोश है मम्मा। वेरी गुड। चलो चलो आगे क्या है? SPOON, स्पून। स्पून मिस चम्मच होती है। वाव, इस चम्मच से तो मैं खाना खाता हूँ धीरे धीरे। वेरी गुड। चलो आगे क्या है? TIGER, टाइगर। टाइगर मिस बाघ। ओ, इससे तो मुझे बहुत डर लगता है। चलो इससे दूर हट जाओ फटाफट। वेरी गुड। UMBRELLA, अम्ब्रेला। अम्ब्रेला मिस छाता होता है। वेरी गुड। बारिश आती है तब छाता लगाते हैं अपनी सुरक्षा के लिए। वेरी गुड। VAN, वैन। वैन मिस गाड़ी। ये तो मेरी स्कूल की गाड़ी है, मैं इसी में स्कूल में जाता हूँ बैठ कर। वेरी गुड। चलो आगे क्या है? WATCH, वॉच। वॉच मिस घड़ी होती है। वेरी गुड। XMSTRW, एक्समस ट्री। ये पेड़ होता है। वेरी गुड। वेरी गुड। चलो YAK, याक। याक मिस सूरा गाय होता है। वेरी गुड। ZEBRA, जेब्रा। जेब्रा मिस धारीदार गधा। वेरी गुड। वाव, ये सब मैं याद करने वाला हूँ मम्मा। मुझे ABCD बहुत पसंद है, मुझे पढ़ना बहुत अच्छा लगता है मम्मा। अब से मैं डेली पढ़ाई करूँगा। थैंक यू।